जोड़ों के अंदर से आवाज आती है तो सामान्य इंसान घबरा जाता है कि मुझे आर्थराइटिस होने वाला है। जी हाँ, घबराने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि जोड़ों के अंदर से नॉर्मली आवाज कभी भी आती है किसी खास मोमेंट से। यदि आप उसे मोड़ते हैं, सीधा करते हैं, खासकर लंबे समय तक आराम के पश्चात, या सुबह सो के उठने के बाद, या फिर जब आप उंगलियां चटकाते हैं कि ये, या जोड़ों को फोड़ने की कोशिश करते हैं, तब उसमें से फूटने की आवाज आती है, टक टक भी आवाज आती है, चटकने की आवाज आती है। यह तब तक आपके लिए नुकसानदेह या परेशानी का कारण नहीं है जब तक इसमें उस आवाज के साथ आपको किसी भी प्रकार का दर्द नहीं होता या दूसरे सिम्टम्स नहीं होते हैं। जोड़ के अंदर से आवाज आना या टक टक बोलना, या कहिए कि कुछ साउंड आपको फील होना, यह बिल्कुल नॉर्मल है। सारे इंसानों में यह आवाज आ सकती है, लेकिन याद रहे यह तब तक ही नॉर्मल है जब तक उस आवाज के साथ आपको दर्द नहीं होता है या दूसरी परेशानी नहीं होती है, तब तक। आवाज केवल आने से आपको डरने की आवश्यकता नहीं है। यह जोड़ों के अंदर एयर इंट्रैपमेंट और एयर रिलीज के कारण, या कभी कभी टेंडन स्नैपिंग या फिर कुछ सॉफ्ट टिश्यू इंट्रैपमेंट के कारण होता है। तो दर्द जब नहीं हो तो आपको घबराने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। यह एक नॉर्मल प्रक्रिया है, मूवमेंट के कारण होता है, और ये रिलेटिव मूवमेंट्स कभी कभी जोड़ में आपके थोड़ा सा हल्का सा एक नॉकिंग साउंड जो सिर्फ आपको सुनाई देता है, और कई बार जिसे फूटना कहते हैं, वह जोर से होता है, जो आपके साथ में किसी भी बाहर भी सुनाई दे सकता है, आपके अलावा दूसरों को भी सुनाई देता है। जोड़ों की आवाज से डरिए मत, इसे अच्छे से समझिए, और यदि यह सिम्टम्स दर्द के साथ होता है तो जरूर अपने डॉक्टर को दिखाइए। अपने आर्थराइटिस विशेषज्ञ को दिखाकर आप उसका शंका समाधान करें या प्रॉपर उसका ट्रीटमेंट जरूर करें। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।